लोगों का बहुत बहुत स्वागत है एक और नई वीडियो में। आशा करता हूँ और आपके बर्ड बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। देखिए, बहुत दिनों के बाद अपडेट कर रहा हूँ आप लोगों को। ये मैंने कुछ देख सकते हैं आप, ये पाइनएप्पल गनूर है, ब्रीडर पेयर है, फीमेल अंदर एग्स पे है और 2.5 फुट का केज दे रखा है मैंने इसको। देख सकते हैं आप, मेल बाइट करता है ये। मैंने कहा आप लोगों को अपडेट करूँ, संडे का दिन है आज। ये देखिए, दोनों मेल फीमेल बॉक्स के अंदर है, अंडे पे है और कनूर का बॉक्स दे रखा है मैंने इसको। और कुछ मेरे ये ब्लू येलो साइडेड है, देखिए आप, ब्लू है ये मेरे पाइनएप्पल, ब्लू सॉरी येलो साइडेड ब्लू है। बहुत अच्छी क्वालिटी के 2 बार मेरे पास कलर निकाल चुका है, मैं वीडियो अटैच कर दूंगा। और ये बॉक्स है इतना मोटा, ये देखिए, भी 2.5 फुट के केज में है। एक ये मेरा पैरलेट है, ग्रीन पैरलेट, ये भी 2.5 फुट के केज के अंदर ही रखा हुआ है मैंने, बॉक्स अंदर से ही लगा रखा है। एक ये मेरा ब्लू ग्रीन चिक है, इसका भी बॉक्स लगा रखा है। इसकी फीमेल है नहीं, आएगी तो मैं आपको आगे अपडेट करूँगा। क्वालिटी कैसी है बर्ड्स की ज़रूर बताना। ये देखिए मेरा ब्लू ग्रीन चिक, और बॉक्स आप देख सकते हैं, मैंने मोटा बॉक्स लगा रखा है ताकि आराम करे। अकेला है तो भी कोई दिक्कत नहीं है। दो वाटर फीटर लगा रखे हैं और दाना भी दे रखा है इसको भी। और एक अपना ये है ब्लू पैरेटलेट, देख सकते हैं आप, मेल फीमेल दोनों बाहर बैठे हुए हैं और बॉक्स भी लगा रखा है। आप लोगों को कैसे लगे बिल्कुल वीडियो में कमेंट करके ज़रूर बताएं। इसको 2 फुट का केस दे रखा है मैंने, इसका एक क्लच ख़राब हो गया। ये मेरे ग्रीन पाइन, इसकी ग्रीन का तो मेल है और ऑलिव ग्रीन की फीमेल है। ज़रूर बताएं आप लोगों को कैसी लगी वीडियो कमेंट करके। और कुछ पूछना तो कमेंट करें, बच्चे चाहिए तो भी आप कमेंट कर सकते हैं। इसने 2 क्लच निकाल दिए मेरे पास और मैंने इसकी वीडियो भी आपको डालूंगा, बच्चों की भी। और वीडियो अच्छी लगती है लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और आप लोग कैसे हैं कमेंट करके ज़रूर बताएं, और कहाँ से वीडियो देख रहे हैं वो भी कमेंट करके ज़रूर बताएं। बहुत दिनों के बाद अपडेट कर रहा हूँ मैं, सॉरी कुछ निजी कामों से मैं कर नहीं पाया था। आज अपडेट कर रहा हूँ आप लोगों को। कैसे लगे बर्ड और आप लोग बताएं। ये देखिए, कुछ भी पूछना है या बर्ड के बच्चे लेने हैं तो कमेंट करें। बर्ड मैं सेल नहीं कर रहा अभी, जब भी सेल करूँगा आप लोग को अपडेट ज़रूर करूँगा। और केज कैसे लगे आपको, बर्ड्स कैसे लगे, बॉक्स कैसे लगे, और इनके बच्चों के बारे में भी मैं सेल कर रहा हूँ अभी। मैंने कहा अपने पुराने, जो मेरे बहुत पुराने जो यूट्यूब पे जुड़े हुए भाई हैं, अपने बहनें हैं या फैमिली कह लो, उनको भी मैं एक वीडियो डालूँ, बहुत दिन हो गए, अपडेट कर दूँ उनको भी। तो प्लीज़ कमेंट करें कहाँ से देख रहे हैं आप लोग और कैसी लगती है आपको मेरी वीडियो। थैंक यू। बिल्कुल ओके हैं बच्चे दोनों, ठीक है। और देख सकते हो आप, देख लो, बिल्कुल ओके बच्चे दे रहा हूँ दोनों, ठीक है। और पार्सल वाले को दे रहा हूँ।
ये आँखें खुली हुई हैं, सबको ठीक है। और ये मैं अब कर रहा हूँ बंद, ये हो गया बंद, ठीक है।